सरकार फंसा रहा है, कौन फंसा रहा है? क्या कुल पड़गड़ा जितना रचा कुल निर्जा रचा न क्या नीरज का कुल खेला है, निर्जा बैठ के दिया है, मुकेशबा भोलबा सब खेला है। ऐसा आवाज कोई बना देगा, एक आदमी की आवाज 100 आदमी बोलता। सरकार फंसा रहा है, कौन फंसा रहा है? क्या कुल पड़गड़ा जितना रचा कुल निर्जा रचा न क्या सरकारें के लोग ने कर रहे हैं, कौन लोग कर रहा है? पब्लिक कर रहा है। ये सब सरकार की वो है भोला सिंह 50,000 का इनामी है, जो भोला सिंह के हम खबर किए, फलना किए, चिलना किए, 50,000 का इनामी है। और कलकत्ता मर्डर किया, CBI खोले चल रहा है, 10 को बिहार का मर्डर है। ये सरकार है जो बैठ के बात करता है पूरी जाके। तो ये ऑडियो बिल्कुल किसी और ने अपने आवाज। हाँ एकदम बेबुनियाद है। अनंत सिंह ने चुनाव के समय कहा था कि आपका भूत उतार देंगे, होम्योपैथिक दवा देते हैं। हाँ तो वह कुछ दे रहे होंगे। कितना बार जांच के लिए ऑडियो लिया गया आपका? अब 4 बार हुआ। अच्छा, जिस तरीके से मुकेश सिंह ने कहा था कि उनकी लड़ाई भोला सिंह से है और वो लोग भी बातचीत है, फिर गार्ड खोज रहा है, गार्ड जो बुद्धि बताता है नीरज कैसे करेगा तो वो गार्ड मिलेगा। जब वो कर आदमी बात आदमी सब कर रहे हैं, वो आदमी भी लाना चाहिए। हाँ तो वो हो गया निर्दोष, हम हो गया दोषी। तो केवल तो देखो ने क्या खेला है, केवल आप ही को बुलाया गया था। हाँ उसको भी लाता ने कुल साइज है। कौन सा